बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को एहसानुल्लाह की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसान गोट फार्म। मेरे चैनल के ऊपर आपको बकरियों के हवाले से नई नई चीज़ें मिलती हैं देखने को और सुनने को, और उसके अंदर प्रॉफिट भी होती है, फ़ायदा भी होता है, और कम खर्च बाला नशीन, यानी थोड़े खर्चे के अंदर ज़्यादा काम करना, ज़्यादा मुनाफा लेना। तो हम एक बांस का फार्म बना रहे हैं, जैसा कि आपने वीडियो के थंबनेल पे देखा है। हम पार्ट 3 आज दिखाने जा रहे हैं आपको। सबसे पहले आज बारिश हुई है, मौसम बड़ा ज़बरदस्त और सुहाना हुआ है। यहाँ पे देखें कहीं कहीं पानी खड़ा हुआ है, और सहरा के अंदर जब बारिश होती है तो ये मौसम देखने के काबिल होता है, इलाका देखने के काबिल होता है। बहुत प्यारा मौसम होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने फार्म बनाया था, आज हमको पार्ट 3 दिखा रहे हैं। ये फ्रंट के ऊपर हमने इसके बाड़ लगाई है लोहे की, और कुछ बांस लगाए हैं, और ये काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ, इसके अंदर अभी काम जारी है। जैसा कि यहाँ पे ऊपर आपको देखने को मिल रहे हैं कि बांस की कटाई हमने की हुई है और अभी लगा रहे हैं। तो ये सिर्फ लेट बारिशों की वजह से हो रहा है। सिर्फ एक दिन का वक्फा होता है और दोबारा फिर बारिश हो जाती है। को 2-4 घंटे काम करते हैं और फिर बारिश हो जाती है। तो ये बारिश की वजह से अभी अनकम्प्लीट पड़ा है, लेकिन हमने जानवर यहाँ पे शिफ्ट कर दिए हैं, बकरियाँ हमने यहाँ पे शिफ्ट कर दी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज दूसरा दिन है। यहाँ पे ये लोहे की बाड़ लगाई है, ये 60 फुट की बाड़ है। तो उसके अलावा साइड के ऊपर कुछ बांस लगाए हैं। बांस इसलिए लगाए हैं, सारी बाड़ ही हमने लगानी थी। बांस इसलिए लगाए हैं कि यहाँ पे ना बकरी बड़ा तेज़ जानवर होता है, शरारती होता है। यहाँ पे ये देखें छोटे बच्चे हैं, और यहाँ पे सिर्फ उतनी जगह रखी है यहाँ से अपना मुंह बाहर निकालें, और जो बाहर इनकी वो खुरलियाँ रखी हैं उनके अंदर से ये अपना दाना खाना खाएं। बाकी कुछ अंदर भी 2 खुरलियाँ हमने रखी हैं, उनके भी ऊपर शिकंजे वगैरह लगे हैं, लेकिन ये खुरलियाँ हमने ओपनली यहाँ पे रखी हैं। एक तो बाहर आसानी के साथ इनके अंदर हम इनका चारा डालते हैं। आज इसको हमने डाला है जी मूंगी का मिसा। जैसा कि मूंगी का मिसा बकरी बहुत पसंद करती है, और बहुत वो क्या कहते हैं रगबत के साथ इनको खाती हैं। तो ये देखें खा भी रही हैं, और सिर्फ उतनी ही हमने जगह छोड़ी है जितने से इनका मुंह बाहर निकल जाता है। तो इसमें ये होता है कि जानवर इसके अंदर नहीं है। बकरी जो है ना, भाग के बच्चे, ये बड़ी भी जो होती हैं ये भी इसी तरह करते हैं, खुरलियों के अंदर खड़ी हो जाती है, उसमें पेशाब कर दिया, मेंगनियाँ कर दी, फिर सारा माहौल ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे ये बैक साइड पे जो हम फार्म बना रहे हैं ये कमरा है, और उसके अलावा यहाँ पे हमने इसका दरवाज़ा रखा हुआ है, और ये इसका अंदरूनी थोड़ा मैं अंदर से भी आपको विज़िट करवाता हूँ। यहाँ से अंदर आके यहाँ पे ये दरवाज़ा खोलते हैं जी, ये दरवाज़ा है जो हमने बाहर लगाया है। और ये देखें जी अंदर से, यहाँ पे अंदर से इतनी ही जगह इनको मिली है जितने से ये मुंह बल कर, लड़ाई झगड़े तो होते हैं वो भी ये कर रही हैं, और शरारती जानवर होता है, शरारतें करते रहते हैं। और ये जो हमारे पास ब्रीड है ये तो बहुत एक्टिव जानवर हैं जी, इनमें कोई सुस्त जानवर आपको नहीं नज़र आएगा। इस तरह सुस्त हो जाता है कि बाज़ दफ़ा कोई बीमार वगैरह अगर हो जाए तो फिर सुस्ती हो जाती है, अदरवाइज़ ये जानवर सुस्त नहीं होता। ये जानवर बड़ा माशाल्लाह होशियार और तेज़ होता है। तो यहाँ पे अगर इसके अंदर हम सेहन के अंदर खड़े होकर देखें, ये पीछे हमारा 40 फुटा ये नज़र आ रहा है आपको जो फार्म बना हुआ है। इस तरह नीचे इसके बांस लगाए हैं, ऊपर इसके जालियाँ लगाई हैं, और इसके अंदर हमने ये ऑप्शन रखा हुआ है। अभी तो ये अनकम्प्लीट है ना, साइडों के ऊपर भी जालियाँ लगा रहे हैं। सर्दियों के अंदर इसके साइडों के ऊपर हम आपको बंद करके भी दिखाएंगे। कुछ घास की ऐसी अक़साम होती हैं वो भी लग सकती हैं साइडों के ऊपर। ये जो काने होते हैं इनकी पत्तल भी लग सकती है, डिब की पत्तल भी लग सकती है। बाकी उसके अलावा तरपाल लग सकती है, शापर लग सकती है, यानी बेशुमार चीज़ें। जब सर्दी आएगी तो वो इंशाल्लाह हम आपको दिखाएंगे। बाकी यहाँ इसके अंदर ही हम पानी का माहौल बना रहे हैं। तो बादल आज भी धड़ाधड़ जी काले बादल आ रहे हैं। तो 1 घंटा पहले बारिश रुकी है, अब दोबारा हल्की हल्की सी फिर फुहार सी पड़ रही है, बादल भी आ रहे हैं। तो हो सकता है रात को फिर बारिश आ जाए। 3 दिन का मौसम वाले बता रहे हैं कि बारिश है इस इलाके के अंदर। तो बहरहाल इंशाल्लाह तो ये इस तरह से बांस की कटाई करते हैं।
यहाँ पे देखें बांस के 4 हिस्से करते हैं। पहले उसकी पैमाइश करते हैं, ये जो जालियाँ बनती हैं ना ये उनके लिए कटाई कर रहे हैं। पहले बांस के 2 टुकड़े करते हैं दरमियान से, फिर वो जो आधा आधा बच जाता है फिर उनके हम करते हैं 4। और यहाँ पे देखें ये भाई बना रहे हैं। हाँ जी करें। तो ये ऊपर देखें अभी इसके ये करेगा 4, पहले 2 हुए हैं, अभी दोबारा से इसके 4 करने हैं। ये हो गए हैं 2, अब इसको दरमियान से फिर चीरना है और ये हो गया 4। फिर इसके बाद में सफाई वगैरह होती है, बड़ी प्यारी सी फट्टी बनती है और इन फट्टियों से जालियाँ कोई भी डिज़ाइन कोई भी स्टाइल हम बना सकते हैं। लेकिन ये हम कोई अपनी कोठी तो नहीं बना रहे, जानवरों के ही हम फार्म बना रहे हैं, तो लिहाजा इसके ऊपर इतनी कशीदाकारी तो नहीं करेंगे। बहरहाल फिर भी डिज़ाइनिंग वगैरह जो है ना वो हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तो इनको मैंने साथ लगाया हुआ है, ये मज़दूर हैं और इनको साथ साथ सिखा भी रहा हूँ, बता भी रहा हूँ कि आप ये काम करते जाएं और इस तरह से बनाते जाएं। बाकी इसके अंदर कितना मटेरियल लगा है जी, यहाँ पे जी हमारी लगी हैं 3 बोरी सीमेंट लगी है, 4 बोरी हमारी सीमेंट लगी है। ये बैक साइड पे जो दीवार आपको नज़र आ रही है ना उसके ऊपर। फिर उसके बाद ये पिलर जो हैं इनको हमने कंक्रीट के अंदर दबाया है, जो बांस के पिलर बना के लगाए हैं ये वाले, इनको ज़मीन के अंदर लगाया है। और इस तरह से बाहर अभी ये वीडियो है जी बाहर की, ये बाड़ वगैरह जहाँ पे लगाई थी ये वो है। और माशाल्लाह सहरा के अंदर इस तरह का फार्म माशाल्लाह बड़ा जचता है, बड़ा खूबसूरत लगता है। और दरवाज़े वगैरह इसके अभी बनने वाले बाकी हैं, तो अभी तो सिर्फ इसकी जालियाँ जो है ना यही कंप्लीट करेंगे। अगर मौसम ठीक रहा तो इंशाल्लाह ये 15-20 दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। अगर 15-20 दिन के अंदर ना हुआ तो हो सकता है उससे पहले भी हो जाएगा, मौसम साफ़ रहा तो। बहरहाल जी बांस जो है ये बिल्कुल सस्ता है। हमारा यहाँ पे तकरीबन जो बांस लगा है ये 2800 फुट लगा है और गर्मी की शिद्दत की वजह से हमने यहाँ पे पंखा भी लगाया है। 2800 फुट। कुछ दोस्तों के सवाल होते हैं बांस क्या रेट है जी। हमारे यहाँ पे जी बांस मिला है हमें 38 रुपये पर फुट हमें मिला है, तो करीब से हमने लिया है। हमारा बहरहाल इलाके के अंदर बांस होता नहीं है, बाहर से इंपोर्ट करते हैं। और फिर उसके अलावा यहाँ पे चरागाहें, अभी शाम का टाइम है, जानवर आपको देख रहे हैं, चरागाहें बड़ी कमाल की हैं। मेरी पहली जो वीडियो हैं अगर आप वो भी देखेंगे उनके अंदर आपको चरागाहें देखने को मिलेंगी। और यहाँ पे एक ही तो हमारे फ़ायदा है कि हमारे जानवर जो हैं ये खर्च इनके ऊपर नहीं होता, बहुत कम खर्च, वही खर्च करते हैं जो जानवर के अंदर से मुनाफा होता है। बाकी उसके अलावा खुराक का बिल्कुल भी खर्च नहीं है। क्या हुआ कभी कभार को 5-10 हज़ार लगा दिया तो लगा दिया, नहीं तो परेशानी नहीं होती, टेंशन नहीं होती। यहाँ पे घास वगैरह होती है। अभी तो बरसात का मौसम है, ये बारिशें शुरू हुई हैं तो ये घास निकलना शुरू हो गए और ये सर्दियों तक तकरीबन चलता है। सर्दियों के कुछ दिन जब धूप वगैरह नहीं होती उस वक्त परेशानी होती है, बाकी उसके अलावा मसला कोई नहीं होता। वो भी हमारा यहाँ पे बरसीन लूसन उस वक्त तैयार हो जाता है, सरसों हो जाती है, जौदरी जवी वो तैयार हो जाती है, जौ हो जाते हैं। तो ये सारा कुछ सारी खुराकें अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे जानवर को मिलती हैं। तो बकरी के लिए जी सहरा का जो मौसम है और जो सहरा की धरती है ये बकरी के लिए बहुत ही मुफीद है। इसीलिए तो हम आपको कहते हैं कि अगर आपने भी बकरियां पालनी है ना जी, बकरियां पालें, ज़रूर पालें, स्वाब की नीयत से, बिज़नेस की नीयत से ज़रूर पालें। अगर आपके पास जगह नहीं है, अगर आप परेशान हैं कि हम रखें कहाँ पे रखें, तो बिल्कुल भी मसला कोई नहीं है। यहाँ पे पिछली वीडियो के अंदर एक भाई कमेंट कर रहा था जी यहाँ पे आपके पास तो ज़मीनें खुली हैं तो इसलिए आप ये कर रहे हैं। भाई ज़मीन आपके पास नहीं है तो आप भी कर सकते हैं। आप सिर्फ़ और सिर्फ इस सिस्टम को 4 से 5 हज़ार से आगाज़ करके आप लाखों करोड़ों तक जा सकते हैं। वो किस तरह से, इंशाल्लाह आने वाली नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से मैंने 4,000 से, बल्कि मैंने 3,000 से स्टार्ट किया था इस काम को। 3,000 जस्ट लगा के स्टार्ट किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ को टच करने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अर्निंग करनी, पैसा कमाना ये कोई मुश्किल काम नहीं है। बाकी अगर आप भी इस तरह से गोट फार्म बनाना चाहते हैं, बकरियां पालना चाहते हैं,
تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر آپ کو لنک مل جائے گا. بکریاں پالیں, کھلے دل سے آئیں, وزٹ کریں, علاقہ دیکھیں. بکریاں آپ کو رکھنے کی جگہ دیں گے بالکل فری, چارہ بالکل فری, نو ٹینشن نو پرابلم. آئیے اس عظیم بزنس کو جو انبیاء کا پیشہ ہے, جس کے اندر 100% منافع ہے, لاس کا 1% بھی چانس نہیں ہے, آئیے اس کے اوپر ورک کریں اور اس بکری سے منافع کمائیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں جی, ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنے دوست کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ, گڈ بائے, والسلام علیکم.